Welcome to my channel that is all about literature. So in this video we'll discuss a new poem that is of modern poetry by Wallace Stevens. It was published in 1942 and republished in 1951 in the poetry collection Parts of the World. And when we see this poem in surface level, it is very simple, but when we see in bottom level, it is a philosophical poem and very complex. Here poet is comparing two poetries or two things, like classical poetry and modern poetry. He says that poetry has changed its pattern or its style according to the era or according to the period. Like if we see in the classical period, where Homer wrote Iliad and Odyssey, and Virgil also was the greatest poet at that time, then the poetry was in epic form, and poets always perform on the stage their poetry. We see in the Sophocles poetry, that was the Oedipus, or other like Iliad and Odyssey, where Trojan War has described. So when we see in the Renaissance period, their poetry had changed its pattern. It became shorter, like 14 line poems that we call sonnet. And now it come to in modern period. But before modern period, we see in the romantic era mostly poetry was written in ode form, or we can say it was based on the imagination, based on the nature. But when we come to the modern period, in modern period world has suffered many things, like we see World War First and World War Second. So everyone was losing their hope, everyone was losing their belief. So poetry also changed its form or pattern. It became in free verse, and poets always started to think that they started to write in the free verse. So so poetry had changed their pattern according to the era. So now we come to this poem. This poem is a simple poem actually, and here a poet wants to say that what is modern poetry and how it works, that is in this poem. So we start with this line, the poem of the mind. Here in this poem there are two stanzas, one is this one and the second one is this one. So in the first stanza, poet has used fragment and enjambment. Like the poet of the mind, in the act of finding what will suffice. Poet of the mind means वो poem जो क्या करती है, satisfy करती है हमारे inner को, innerness को, हमें उस inner thing को, और या फिर वो एक peace देती है हमारे mind को. वो poem की बात की है जो क्या करती है, must give people a वे टू फाइंड सेटिस्फेक्शन इन देयर लाइव्स, कि वो अपनी लाइफ में कैसे सेटिस्फेक्शन मिले उनको. बिकॉज वैन वी सी द वर्ल्ड वॉर फर्स्ट एंड वर्ल्ड वॉर सेकेंड, वेयर पीपल वर सफरिंग अलोट, बिकॉज दे हैड लॉस्ट देयर रिलेटिव्स और देयर लव्ड वंस इन द वॉर्स. So after World War Second, because you see that it was written in 1942 or published in 1942, and World War was in continuation at that time. So, जिस वजह से क्या हुआ कि लोगों ने faith को lose करना start कर दिया. They started to lose their hope. They actually Nietzsche says that God is dead. So that was the sharp satire on humanity. So here poet says that ki jo poem hai, jo wo kya karti, find kar rahi hai kisko, what will suffice, jo uske liye enough ho, jo usko satisfy kare. I hope you understand this thing. Here poet also gives a rule or theories of modern poetry, that it has to be grounded in real places, people and events. It has not always had to find. The scene was set, it repeated what was in the script. यहाँ पे poet बोल रहा है कि यहाँ compare करा classical जो poem poetry है उससे,
कि ये हमेशा वो नहीं है कि उस किसको सर्च करती रहे, उस ड्रीम और इमेजिनेशन में ही जीती रहे। या फिर जैसे हम अगर क्लासिकल एरा की बात करें तो जहाँ पे ट्रोजन वॉर था वहाँ पे किंग्स की बातें होती, गॉड की बातें होती है, तो ये हमेशा उसी पैटर्न को फॉलो नहीं करती है कौन, मॉडर्न पोएट्री, बट इट हैज सम कंटिन्यूएशन ऑफ द ट्रेडिशनल पोएट्री, दैट इज द सीन वॉज सेट। जो सीन मीन्स जो ट्रेडिशनल पैटर्न है वो ऑलरेडी वहां पे है कि उस पैटर्न को ही फॉलो करना है। इट रिपीटेड व्हाट वाज इन द स्क्रिप्ट, ये वो है जो रिपीट करता अगेन एंड अगेन। जैसे होमर ने और वर्जिल ने अपने पोइट्री लिखी है, जैसे एपिक पोइट्री, लाइक अगर हम बात करें इलियाड एंड ओडिसी की, जहाँ पे ट्रोजन वॉर की बात होती है, 10 ईयर ट्रोजन वॉर, तो उस पैटर्न पे जितने भी एरा में पोइट्री लिखी गई उसी पैटर्न पे लोगों ने फॉलो करना स्टार्ट किया। अगर हम बात करें ड्राइडन की, मिल्टन की, तो इन लोगों ने वैसे ही उसी पैटर्न को फॉलो करना स्टार्ट कर दिया। तो ये वो क्या था, स्क्रिप्टेड था, ऑलरेडी पैटर्न में था, लेकिन जब अगर मॉडर्न पोइट्री की बात होती है तो देन द थिएटर वॉज चेंज टू समथिंग एल्स। तब क्या हुआ, थिएटर चेंज हो गया, मीन्स जो स्टाइल है, जो स्टेज उनको मिला था पोइट्री को पोएट्री को एक्सप्लोर करने के लिए, वो क्या हो गया, चेंज हो गया। और अब क्या हुआ, पास्ट, इट्स पास्ट वॉज अ सोवनियर, और पास्ट क्या हो गई, एक मेमोरीज बन के रह गई ओनली। क्यों, क्योंकि फ्री वर्स में अब पोएट्री लिखी जाने लगी, हर एक पोएट अपने उस पैटर्न से बाहर निकल के रियलिटी की बात करने लगा, रियलिज्म की बात करने लगा, जहाँ पे पोइट बोलता है कि वो स्टेज जो सेट था पोइट्स के लिए, जो वो फॉलो करते थे ट्रेडिशनल पोइट्री को, अब वो क्या हो गया, चेंज हो गया, जहाँ पे पोइट्री हैज टू टच द पार्ट ऑफ अस दैट्स मोस्ट वल्नरेबल, पोइट्री शुड टेल अस समथिंग कम्फर्टिंग, जो हमें क्या दे, कम्फर्ट दे, वो पोइट्री अब लिखी जाने लगी। यहाँ पे पोइट्री क्या कर, पोइट हमें एडवाइज कर रहा है कि हमें क्या करना चाहिए, हमें इनर थॉट के बारे में सोचना चाहिए, हमारे इनर सेटिस्फेक्शन के बारे में सोचना चाहिए। एंड जहाँ पे जो होमर एंड इलियाड की है, उसमें वो पोइट्री के बारे में बोलता है कि दे नो व्हाट इज पोएम एंड हाउ इट इम्पैक्ट्स एंड व्हाट इट वाज, बट When we come to the modern era, there was a challenge for new poets because they don't want to follow that path. I hope you understand this one first tangent. Now we move on to second one. Second one is about the modern poetry. It has to be living to learn the speech of the place. ये क्या है? Has to means must. यहाँ पे हमें पोइट्री के रूल्स फॉलो करने के लिए, फिर वो जो रूल्स है, जो किससे जुड़े हुए हैं, क्या चीज़ होना चाहिए मॉडर्न पोइट्री में, वो यहाँ पे बताया है पोइट ने, लाइक इट मस्ट बी लिविंग, मीन्स ये क्या है, उनको फॉलो करता है, इट मस्ट गिव पीपल अ वे टू फाइंड सेटिस्फैक्शन, इट मस्ट बी ग्राउंडेड इन रियल प्लेसेस, मीन्स ये रियल प्लेसेस में हो, टू लर्न द स्पीच ऑफ द प्लेस, मीन्स रियलिटी हो जहाँ पे, इट हैज़ टू फेस द मैन ऑफ द टाइम एंड टू मीट द वेमेन ऑफ द टाइम। ये क्या करता है, उन मैन जो क्या है ऑडियंस है उनके बारे में बात करता है, जहाँ पे मैन और वीमेन को यहाँ पे रीडर और इनविजिबल ऑडियंस शो किया है, जो टाइम के अकॉर्डिंग चेंज हो रहे हैं उनके आइडियाज़ और वी कैन से इंटरेस्ट। इट हैज़ टू थिंक अबाउट वॉर एंड इट हैज़ टू फाइंड व्हाट विल सफाइस। ये क्या करता है, बताती है, इट किसके लिए यूज हुआ है, द पोएम ऑफ द माइंड, वो जो सेटिस्फाई करे माइंड को, उसके बारे में है, जो किसके बारे में हो, वॉर के बारे में हो। यहाँ वॉर से मतलब है जो सफ़र कर रहा था वर्ल्ड वॉर सेकेंड में, मीन्स यहाँ स्ट्रगल की बात हो रही है, मे बी स्ट्रगल, क्योंकि अगर हम बात करें ट्रोजन वॉर की, ट्रोजन वॉर में कौन फाइट कर रहे थे, गॉड फाइट कर रहे थे, जो ह्यूमनली फॉर्म में थे, बट इन सेकेंड वर्ल्ड वॉर वी सी दैट कॉमन पीपल वर सफरिंग, एंड द थिंग इज दैट जो लोग थे, कंट्रीज आपस में फाइट कर रही, ना कि उनमें डिवाइन थिंग्स इन्वॉल्व हो रही थी, तो यहाँ पे उस रियलिटी की बात कर रहा है, रियलिज्म की बात कर रहा है।
पोएट एंड एंड इट हैज़ टू फाइंड वॉट विल सफाइस, जो क्या करे इसलिए सफिशियंट हो या फिर इनफ हो उस चीज को वो सर्च करता है. इट हैज़ टू बी ऑन दैट स्टेज, ये क्या हो उस स्टेज पे हो जो क्या हो डिफरेंट फ्रॉम द क्लासिकल पैटर्न. एंड जहाँ पे अगर हम बात करें इसको तो पी बी सेली के डिफरेंस ऑफ पोइट्री से सिमिलरिटी रखती है ये पोएम, जहाँ पे पी बी सेली क्वेश्चन पुट करता है कि क्या वो कौन सा पॉइंट है या फिर वो क्या चीज़ है और वाई ऑफ द वॉर या फिर वाई ऑफ द स्ट्रगल, ये डिस्क्राइब करती है मॉडर्न पोइट्री बजाय इसके जहाँ पे वॉर वॉट इज वॉर इसकी बजाय क्या है वाई ये क्यों हो रहा है उस रीजन के बारे में सर्च करती है पोइट्री, वो यहाँ पे शो किया है. आई होप यू अंडरस्टैंड दिस लाइन. एंड लाइक एन इनसेटिएबल एक्टर स्लोली एंड विद मेडिटेशन, पोइट्री कैसी है इनसेटिएबल एक्टर की तरह, जो क्या करती है इनसेटिएबल मीन्स ऑलवेज, पोइट्री इज लाइक एन इनसेटिएबल एक्टर. इनसेटिएबल मीन्स लुकिंग फॉर इम्प्रूवमेंट, ऑलवेज लुकिंग फॉर इम्प्रूवमेंट. अगर हम एग्जाम्पल दूँ मैं तो अमिताभ बच्चन जो कि बॉलीवुड स्टार है तो वो क्या है हमेशा इम्प्रूवमेंट की सोचते हैं कि दूसरे मूवीज़ में वो जैसे अपने आप को इम्प्रूव करते रहते, दैट काइंड ऑफ थिंग द मॉडर्न पोइट्री इज ऑल्सो. तो मॉडर्न पोइट्री भी क्या है अपने आप को इम्प्रूव करती है अकॉर्डिंग टू टू सिचुएशन, अकॉर्डिंग टू द रियलिटी, जो क्या करते हैं सेटिस्फाई कर दे अपने ऑडियंस को स्लोली एंड विद मेडिटेशन. किसके जो स्लोली लेकिन कैसे हो डीप थॉट हो, इनर थॉट की बात हो जहाँ पे थिंग्स उनको बताई जाए. यहाँ पे कहने का मतलब है कि पोइट्री हैज़ टू टच द पार्ट ऑफ अस ऑफ दैट मोस्ट वल्नरेबल, पोइट्री शुड टेल अस समथिंग कम्फर्टिंग, जो हमें कम्फर्ट करे और जहाँ पे हमें पोइट एडवाइस देता है कि यू कि हमें हमें पता होना चाहिए, मीन्स पोइट को पता होना चाहिए कि ऑडियंस की इनर थॉट क्या है, उनकी क्या डिजायर है उसके बारे में. स्पीक वर्ड्स दैट इन द ईयर, वो वर्ड्स जो क्या हो जो वो चाहते हैं ऑडियंस चाहती है या फिर वो जो रीडर है जो पढ़ने वाला है वो चाहता है वो वर्ड होनी चाहिए इन द डेलिकेटेस्ट ईयर ऑफ द माइंड रिपीट, जो क्या हो बहुत सॉफ्ट हो बट कैसे हो फिलोसफिकल हो, वो वर्ड्स रिपीट एग्जैक्टली वही एग्जैक्टली होना चाहिए जो ऑडियंस चाहती है, जहाँ पे जो मेक सेंस विद इन द लिसनर्स माइंड, एक सेंस क्रिएट करे लिसनर के माइंड में, वो यहाँ पे पोएट बात कर रहा है. स्पीक वर्ड्स दैट विच इट वॉन्ट्स टू हियर, जिसको सुनना चाहती है ऑडियंस एंड द साउंड ऑफ विच उसके एंड एन इनविजिबल ऑडियंस लिसन्स, और जो इनविजिबल ऑडियंस मीन्स इनविजिबल मीन्स दैट इज नॉट इन फ्रंट ऑफ द पोएट. इफ वी सी इन क्लासिकल पोएट्री दैट टाइम पोएट्री वॉज परफॉर्म्ड ऑन द स्टेज, सो ऑडियंस वॉज एट द एट दैट टाइम इन वॉज वॉचिंग द शो एंड दे कुड से दैट यस इट इज अ गुड पोइट्री और बैड पोइट्री, बट वेन वी सी इन द मॉडर्न एरा देर इज नो ऑडियंस इन फ्रंट ऑफ द पोएट एंड दे कांट से दैट वॉट दे वॉन्ट टू हियर और वॉट दे वॉन्ट टू बी लाइक. सो यहाँ पे पोएट को पता होना चाहिए इनर थॉट के बारे में, इनर इमोशन के बारे में ऑडियंस के का जो इनविजिबल है उनके लिसन, नॉट टू द प्ले बट टू इट्सेल्फ एक्सप्रेस. वो कैसे नहीं हो प्ले की तरह नहीं है, जैसे प्ले क्या है उसमें ऑडियंस सामने होती है लेकिन यहाँ पे कोई भी ऑडियंस सामने नहीं है बट टू इट्सेल्फ, ये क्या है अपने आप में ही है, जहाँ पे पोएट बोल रहा है कि पोइट्री को पता होना चाहिए या फिर पोएट को पता होना चाहिए कि ऑडियंस की जो थॉट्स हैं उनके जो थॉट्स और इमोशन हैव टू मर्ज विद द थॉट एंड इमोशन ऑफ द पोएम,
कि वो मर्ज हो जाए किसके साथ में, पोएम के साथ में, ऐसा एक्सप्रेस होना चाहिए इन एन इमोशन एज ऑफ टू पीपल, ऐसे जैसे टू पीपल के इमोशन जब सेम होते हैं तो वो क्या हो जाते हैं, बिकम लवर, और वी कैन से दे बिकेम इनसेपरेबल. सो लाइक दैट पोएट्री शुड बी दैट गिव्स इमोशन एंड थॉट्स सेम एज द ऑडियंस, एज ऑफ टू इमोशंस बिकमिंग वन, मीन्स जो इनसेपरेबल हो. द एक्टर इज अ मेटाफिजिशियन इन द डार्क, जो एक्टर है या एक्टर से मतलब है पोएट या फिर म्यूजिशियन, जो क्या हो एक मेटाफिजिशियन की तरह हो. मेटाफिजिशियन मीन्स हु हेल्प्स द माइंड अनकवर द बेसिक ट्रूथ, जो बेसिक ट्रूथ है मीन्स जो ह्यूमन एग्जिस्टेंस के बारे में हो उसके बारे में वो बताए इन द डार्क वर्ल्ड ऑफ द मॉडर्न पीरियड. तो वो वैसी होनी चाहिए किसमें, डार्क वर्ल्ड इज इन द सेंस कि जहाँ पे फेथ लूज हो रहा है पोएट मीन्स ह्यूमन बीइंग का, जहाँ पे रिलीजन्स पे बिलीव खत्म हो रहा है, जहाँ पे ह्यूमनिटी नहीं है, उस डार्क वर्ल्ड में क्या हो उस ट्रूथ के बारे में बताया जाए, उनके इंटरेस्ट के बारे में बताया जाए. ट्वेंगिंग एन इंस्ट्रूमेंट, ट्वेंगिंग मीन्स लाइक इंस्ट्रूमेंट दैट प्रोड्यूस म्यूजिक और दैट प्रोड्यूस पोएट्री. ट्वेंगिंग ए वेरी स्ट्रिंग दैट गिव्स साउंड पासिंग थ्रू सडन ब्राइटनेस, वो जो क्या करे ट्वेंगिंग मीन्स एक झनकार या फिर म्यूजिक प्रोड्यूस करे उनके हर एक स्ट्रिंग से, मीन्स ऐसी पोएट्री हो जो बहुत इम्पैक्ट दे ऑडियंस पे, उन पे जो उनके लिए ही बनी हो. लाइक इट हैज टू बी मॉडर्न माइंड दैट सर्चिंग फॉर समथिंग मीनिंगफुल, उनके लिए वो आइडियाज हो या फिर वो साउंड प्रोड्यूस हो जो कैसे हो थ्रू सडन ब्राइटनेस. साउंड पासिंग थ्रू सडन ब्राइटनेस, सडन ब्राइटनेस मीन्स जो क्लियर हो, क्लियरिटी के साथ शो करे उस पोएट्री को या फिर उस इंटरेस्ट को. होली कंटेनिंग द माइंड, जो क्या हो पूरी तरीके से उस माइंड को क्या कर दे, सेटिस्फाई कर दे, उनको इनर पीस दे, उनके थॉट और डिजायर उसके अंदर मर्ज हो जाए. बिलो विच इट कैन नॉट डिसेंट, बियॉन्ड विच इट हैज नो विल टू राइज. बिलो विच इट कैन नॉट डिसेंट, क्या है ये इससे नीचे कम नहीं हो सकती, मतलब वो हाई लेवल की हो, दो दैट इज द सिंपल बट नॉट लाइक जिसका कोई वैल्यू नहीं हो. डिसेंट मीन्स अगर हम डिसेंट मतलब अगर हम क्लासिकल पोएट्स से ले तो उनके ट्रेडिशनल पैटर्न मीन्स दांते की डिवाइन कॉमेडी को अगर हम ले तो उसका जो ट्रेडिशनल पैटर्न है या फिर स्टाइल है उसके बियॉन्ड विच इट हैज नो विल टू राइज, जो क्या है उस ट्रेडिशनल पैटर्न पे ही चलना चाहती है, उससे ऊपर जाना ही नहीं चाहती, वैसा नहीं होना चाहिए किसको मॉडर्न पोएट्री को. इट मस्ट बी द फाइंडिंग ऑफ अ सेटिस्फेक्शन, ये इसको सर्च करना चाहिए किसके लिए, सेटिस्फेक्शन को. एंड मे बी ऑफ अ मैन स्केटिंग, अ वुमन डांसिंग, अ वुमन कॉम्बिंग. कहने का मतलब है कि पोएट्री इतनी सिंपल भी हो सकती है कि वो हर एक छोटी सी चीज नेचर की हर एक थिंग में उस मीनिंगफुल थिंग को देखे जो उनको सेटिस्फाई करती है. जैसे अगर एक कॉमन पर्सन है या फिर मैन है जो क्या कर रहा है स्केटिंग कर रहा है, उसको उसमें भी प्लेजर मिलता है. एक वुमन है उसको डांस में प्लेजर मिलता है, या फिर एक कॉम कर रही है उसमें भी उसको प्लेजर मिलता है. सेम काइंड ऑफ प्लेजर शुड बी इन द मॉडर्न पोएट्री that give them satisfaction, जो उसके साथ अटैच हो जाए ऑडियंस के साथ. द पोएम ऑफ द एक्ट ऑफ माइंड, दिस इज द फ्रेगमेंट नॉट अ फुली सेंटेंस बिकॉज हियर पोएट हैज इंटेंसली चैलेंजिंग द आइडिया ऑफ ट्रेडिशनल वर्सेज मॉडर्न पोएट्री, कि वो किसका हो एक्ट ऑफ माइंड हो, मीन्स जो उनको सेटिस्फाई करे ऐसा होना चाहिए, जहाँ पे वो जो सर्च कर रहे हैं मीनिंगफुल थिंग्स को सर्च कर रहे हैं, जहाँ पे रूल्स एंड थियोरीज है लेकिन वो किससे जुड़ी हुई, ग्राउंडेड इन रियल प्लेसेस एंड पीपल एंड इवेंट्स से जुड़ी हुई हो, उनके बारे में हो, जो उस स्ट्रगल के बारे में हो, व्हाट इट
इज दैट लीड टू द स्ट्रगल, जो कहाँ तक जाती हो, स्ट्रगल तक जाती हो, उसके बारे में हो. और मॉडर्न पोएम शुड बी लाइक अ स्टेज, एक स्टेज की तरह होनी चाहिए, जो क्या करे, ट्रांसपेरेंट हो हर एक थिंग, लेकिन उनको इनर पीस दे, या फिर उनके जो इनर वर्किंग ऑफ द मोस्ट सिंपल एक्टिविटीज, मोस्ट सिंपल एक्टिविटीज लाइक स्केटिंग, डांसिंग एंड कॉमिंग, दे आर द सिंपल एक्टिविटीज बट दैट गिव्स देम प्लेजर. सो दैट इज द थिंग. आई होप यू अंडरस्टैंड दिस थिंग. एंड हियर पोएट इज गिविंग वन मोर थिंग, दैट रीडर आर सो रेडिकली चेंजिंग इन मॉडर्न टाइम, मीन्स वो चेंज होते जा रहे हैं, उनके इंटरेस्ट चेंज होते जा रहे हैं. That is the thing. And one more thing is that according to Stevens, the goal of poetry is to capture the interaction between subjective world of mind and reality. Un dono ke baare mein hai. So I hope you understand this poem. And if you like my effort, then please subscribe this channel, like it, and press the bell icon so that you can get notification whenever I upload new videos. Till then, bye. Have a nice day.